ओह लिटिल किटी, तुम्हें तो हिचकियां आने लगी। थोड़ा सा ठंडा पानी पी लो। थैंक यू डॉक्टर। ओह किटी, चिंता की कोई बात नहीं। हे दोस्तों, मुझे यकीन है कि किटी की तरह कभी ना कभी आप लोगों को भी आपके मुंह से निकलने वाली इस अजीब सी आवाज से दिक्कत हुई होगी, जिसे कहते हैं हिचकी, जो कि कई बार थोड़ा इरिटेटिंग और एम्बैरेसिंग भी हो सकता है। मुझे याद है बहुत पहले जब मैं एक छोटा बच्चा हुआ करता था, मैंने एक पोइट्री कंपटीशन में हिस्सा लिया था अपने स्कूल में। तब वहां सैकड़ों आंखें मेरी तरफ देख रही थीं जब मैं डरा हुआ सा स्टेज पर खड़ा हुआ था। मैं डर से कांप रहा था और जैसे ही मैंने अपना मुंह खोला, सारा हॉल जोरों से हंसने लगा। मुझे बड़ी शर्मिंदगी से वहां से जाना पड़ा, पर मैंने हार नहीं मानी। उस दिन मैंने फैसला किया हिचकी के बारे में जानने का और ये होता कैसे है, और आज मैं आप सबको इसके बारे में बताने वाला हूं। तो ज़ूम इन। तो हिचकी के कारण क्या हैं? देखिए, हिचकी आने का सबसे आम कारण है जल्दी जल्दी खाना और पीना, लेकिन और भी कारण होते हैं, जैसे कि हवा निगल लेना या कोई भारी इमोशन जैसे कि रोना, हंसना, परेशान होना या उत्साहित होना। इन सब की वजह से आपको हिचकियां आनी शुरू हो सकती हैं। लेकिन क्या होता है जब हिचकी आती है? देखिए, आपकी हिचकी के पीछे जो सबसे बड़ा कारण है वो है आपका डायफ्राम। आपकी छाती के ठीक नीचे ये गुंबद जैसी मसल, जो कि हम सांस लेने और छोड़ने के लिए इस्तेमाल करते हैं। लेकिन कभी कभी डायफ्राम को जब दिक्कत आती है तो हम झटके से अपनी सांस के जरिए हवा खींच लेते हैं। इसकी वजह से ग्लॉटस नाम का एक फ्लैप एकदम बंद हो जाता है, जो कि वोकल कॉर्ड्स के अंदर होता है, जिससे कि हवा विंड पाइप से होते हुए लंग्स तक नहीं पहुंच पाती है, और इसी वजह से ये अजीब सी आवाज आती है। ज्यादातर ये हिचकियां अपने आप ही चली जाती हैं, पर कभी कभी इनका जाना बहुत मुश्किल हो जाता है और हम कई तरीके के नुस्खे अपनाते हैं, जैसे कि ठंडा पानी पीना या कुल्ला करना, सांस रोके रखना, जीभ को खींचना, पेपर बैग में सांसें लेना या फिर अचानक से डर जाना। ओह सॉरी। पर हिचकियों को ठीक करने के लिए कुछ भी कर लो, कोई गारंटी नहीं होती कि इनमें से कोई भी टेम्परेरी सॉल्यूशन किसी से बेहतर काम करेगा या हिचकियों को रोकने में आपकी मदद करेगा या नहीं। ट्रिविया टाइम। क्या आपको पता है कि हिचकियों का सबसे लंबा केस 68 सालों तक लगातार चला था? चार्ल्स ऑसबॉर्न नाम के एक इंसान ने 1922 में हिचकियां लेनी शुरू की थीं, जब एक 160 किलो का हॉग उसके ऊपर गिर गया था और उसके दिमाग का वो हिस्सा खराब हो गया जो हिचकियों को रोकने का काम करता था। 68 सालों के बाद उस इंसान का इलाज हो पाया था और इस वजह से उसका नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में शामिल कर लिया गया। लंबे समय तक हिचकियां लेने वाला इंसान। हिचकियों का एक और कमाल का केस 2007 में हमारे सामने आया, जब फ्लोरिडा की रहने वाली जेनिफर मी 1 मिनट में 50 बार हिचकी लेने लगी और दोस्तों 35 दिन बाद जाकर उनकी हिचकियों का सिलसिला खत्म हुआ। उम्मीद है आपको आज का एपिसोड अच्छा लगा हो। मिलते हैं अगले एपिसोड में। मैं हूं आपका डॉक्टर बाइनॉक्स, ज़ूमिंग आउट। ओह, मुझे भी शुरू हो गई।